माशाल्लाह नोक देखें और आंखों का कलर देखें माशाल्लाह बिल्कुल वाइट है। पल्ले चेक करें, पूरे पल्ले हैं। दूसरा पल्ला भी चेक करें, बिल्कुल पूरा पल्ला है। लाखा पट्ठा माशाल्लाह, शौक करें इसका। इसकी दूम देखें, बड़ी प्यारी दूम है माशाल्लाह, बड़ा खूबसूरत परिंदा है। अब इसके पंजे चेक करें माशाल्लाह, 1.5 साल का परिंदा है, बड़ा खूबसूरत। जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को साथ में दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो आपके पास बआसानी मिल सके। और वीडियो को लाइक करना है। थैंक यू।